मैं तोता हूँ। आहिल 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 बाबू आहिल बाबू अनुषा तो आहिल बाबू हट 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 तोता हूँ बहुत तोता हूँ मैं तोता हूँ मैं तोता हूँ मैं। ये आपने क्या कर दिया? फ्लैश खत्म कर दिया। फ्लैश का मतलब क्या होता है? लाइट। बीबी आमना के फूल अल्लाह ही अल्लाह मेरे बंद कर दो ना, लाइट तो बंद कर दो। रसूल अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमना के फूल अल्लाह ही अल्लाह जश्न आमदिर अल्लाह। आहिल बाबू क्या कर लो? आहिल के पापा आहिल को सुला देते हैं अपनी गोदी में। आहिल की मम्मी आहिल को दूध पिलाती है। सब में गुड हैबिट हो गए हैं। आहिल के पापा नमाज पढ़ते हैं, अच्छे हैं आहिल के पापा। आहिल के पापा बहुत अच्छे हैं। हेलो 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 ब्रो, हेलो ब्रो।